तो गाइस ये वीडियो बहुत दिन बाद आ रही है, इसलिए आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक कप जो पापा मेरे लिए लाए हैं। उसमें मम्मी पापा और मेरी फ़ोटो है। देख सकते हैं आप, ये 150 रुपये का कप है। इसमें हार्ट शेप का हैंडल है, ये लाल है अंदर से। और इतने दिन बाद डालने के लिए सॉरी। पीछे से जो पूरा बैकग्राउंड उसका अच्छा है। यहाँ से वाइट है, पूरा का पूरा रेड है ये।